अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि फिटफाट होंगे। आपको बस एक छोटा सा काम करना है। यहाँ ये लिखा हुआ सब्सक्राइब, इसको दबाना है और सब्सक्राइब करना है और साथ ही साथ वीडियो ओपन करनी है। बस लाइक कर देना या कमेंट कर दें। थैंक यू। अब आ जाए इस तरफ। इसको चेक करते हैं। इसमें नहीं है कुछ भी, खाली है। इसमें 5 अंडे हैं। ये खाली है। अच्छा, इसमें 1 अंडा दिया हुआ है, अभी अभी दिया अंडा मादी ने। इसमें क्या है, ये भी शायद खाली है। इसमें अंडे हैं 2। इसमें भी अंडे हैं। इसमें अंडे। इसमें एक बच्चा निकाला है और बाकी अंडे हैं। इसमें मादी ने अभी अभी 2 अंडे दिए हैं, मादी भाग गई है। ये भी अंडी पकड़ी है मादी ने। इसमें अभी बच्चा निकाला है, शायद आज या कल निकाला होगा बच्चा इसमें, बाकी अंडे हैं इसके। इसमें 1 अंडा मादी ने अभी दिया है। इसमें 1 अंडा है। इसमें 4 अंडे हैं। इसमें भी अंडे हैं। ये तो यार नज़र ही नहीं आ रहा, बहुत ऊंचा है। चलें सर चलें। इसमें 5 अंडे हैं। इसमें 4 बच्चे हैं माशाल्लाह। ये एक बच्चा कल शायद इसने निकाला है। 4 बच्चे। इसमें भी है 2 अंडे हैं मादी के। और आ जाए सर, इसमें बहुत सारे अंडे हैं यार। ये पता नहीं खाली है क्या है, इसके अंदर नज़र नहीं आ रहा। इसमें एग्स हैं। तो ये है कि मैंने आपको जो है वो पूरा शायद दिखा दिया है। हाँ, पूरा दिखा दिया तकरीबन। तो ये प्रोग्रेस थी जो आपको मैंने दिखानी थी। हर हांडी में कुछ ना कुछ है। 3-4 हांडियाँ खाली भी हैं और उनके अंडे भी हैं और बच्चे भी हैं। कुछ के अभी अभी बच्चे निकले। तो ये है कि अभी जो है अंडों से निकलने वाले हैं बच्चे, क्योंकि अभी अभी छोटे छोटे बच्चे हैं। इनके एक निकले हैं बच्चे, किसी के 2 हैं, किसी के 4 हैं। तो इंशाल्लाह जो है वो नेक्स्ट वीक तक इनके जो है वो बच्चे सबके निकल जाएंगे। तो इंशाल्लाह जब बच्चे निकलेंगे तो फिर भी इंशाल्लाह आपके साथ शेयर किया जाएगा। तो इंशाल्लाह जो है वो टिप्स वगैरह जो है वो याद रखें, बाकी दुआ में याद रखें। अल्लाह ताला जो है वो सबके बर्ड्स को अच्छा रखे और सबकी प्रोग्रेस अच्छी रहे और सारे बर्ड्स जो हैं वो अपनी कॉलोनी, अपने कैजेस में खुश रहें। ये आप देख रहे हैं, ये मादी है, ये अंदर गई है माशाल्लाह। ठीक है सर। और मेरा अच्छा एक चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ कि इसमें जो एक मेल है वो मुझे बड़ा पसंद है। उसका कलर जो है ना मुझे बहुत अच्छा लगता है। वो मैं आपको दिखाता हूँ। जो मुझे इस पूरी कॉलोनी के अंदर मेल है वो मुझे अच्छा लगे। ये रहा, ये मेल जो उसको मादी को फीड करवा रहा है, दाना एक्सचेंज कर रहा है, ये मेल मुझे बहुत अच्छा लगता है यार सच्ची में। यहीं का पट्ठा है निकला हुआ ये। अच्छा, ये जितने भी इसमें कॉलोनी में पैरोट